आज गुड मॉर्निंग। और आज है ट्रिप का दूसरा दिन। राइट नाउ अभी फ़िलहाल हमारी 1 बजे की सफारी है, बट वी आर गोइंग टू सी द रिवर साइड, जो कि हमारे होटल से 2 किलोमीटर आगे है। एंड वो है हमारी गाड़ी। कौन ढूंढा यहाँ पे कि यहाँ पे रिवर साइड? सनी भैया ने ढूंढा है। सो वी आर रीच टू द डेस्टिनेशन लोकेशन, बट फ्रेंड्स पानी तो है नहीं यहाँ पे। पानी देखने को ही नहीं मिल रहा है। एंड आप लोग पानी बचा भी नहीं रहे। देखिए आइसोलेटेड लोकेशन पे भी पानी नहीं है। अब बताइए क्या किया जाए। अब जब बरसात होगी तब यहाँ पे पानी देखने को मिलेगा। फ़िलहाल तो पानी नहीं है यहाँ पे। सी बट कुछ बर्ड्स है यहाँ पे। क्या है कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताइएगा। नथिंग, नो वाटर, सिंगल ही पानी नहीं है भाई। पानी बचाओ। आइसोलेटेड लोकेशन पे पानी नहीं बचा है, बताओ। नेचर न दे हमें तो हम लोग क्या दिए नेचर को, बताइए। अब बारिश होगी तब यहाँ पे पानी भरेगा। डाल दो। पूंछ मार देना तो बुखार आ जाएगा। हैं? पूंछ मार देता बुखार आ जाता है। ये कुछ नहीं बना रही है। ये देखो ये भी आ गई। ये कुछ नहीं बना रही है। गुड मॉर्निंग फ्रॉम द ग्रीक वुड रिजॉर्ट। राइट नाउ आई एम ए ग्रीक वुड रिजॉर्ट, जो कि हमारा रामनगर में पड़ता है। एंड अभी मैं बैठा हूँ इन फ्रंट ऑफ द पूल, एंड ऑल्सो यू कैन सी द ग्लिम्स ऑफ द सिटिंग इन द नेचर। तो जो कि हमारा ये पड़ता है जिम कॉर्बेट के आसपास। तो फिलहाल आपको अभी एक क्रिएचर देखने को मिल रहा है। एंड आज है थोड़ा सा स्पेशल दिन, वैलेंटाइन डे है। तो आप सभी को हैप्पी वैलेंटाइन डे प्रभात की तरफ से। और पीपल आर गोइंग विद देयर पार्टनर। आज वो डेट पे जाएंगे, कैफ़े जाएंगे। तो ये सब उनका प्लान है, बट आई एम द डिफरेंट पर्सन, ऑल्सो द सिंगल पर्सन। तो मेरा थोड़ा सा अलग प्लान है। मैं डेट पे जा रहा हूँ जंगल में क्रिएचर्स के साथ। तो आज अपना प्लान है टाइगर से मिलने का। अगर मैं टाइगर से मिल पाया तो मेरी वैलेंटाइन डे डेट सक्सेसफुल हो पाएगी, और नहीं मिल पाया तो फिर अनसक्सेसफुल रहेगी। तो जस्ट क्रॉस फिंगर फॉर द कि हम मिल पाए तो हमारे वर्थ इट हो जाना सफारी। एंड अभी हमारे जिम कॉर्बेट में 1 बजे की बिजरानी जोन से हमारी एक सफारी बुक है। तो हम लोग वहाँ से अपना सफारी बुक नहीं करेंगे, ऑलरेडी बुक है। थोड़ा सा मंकी है तो दिक्कत हो रहा है।
हाँ, तो फ़िलहाल 1 बजे से वहाँ हम सफारी अपनी बुक है हमारी, तो हम 1 बजे वहाँ पहुँच जाएंगे। बट बिफ़ोर दैट कि हम अपना वैलेंटाइन डे नाश्ता बढ़िया सा कर लें दोस्त, सो दैट कि हमारी एनर्जी फुल हो और हम मस्त एकदम एंजॉय कर पाएँ पूरी सफारी को। तो अभी अपना इतना ही है प्लान। होटल से निकलने के बाद नाश्ता करेंगे एंड फिर आपको मिलते हैं बिजरानी जोन, जो अमांडा गेट से स्टार्ट होती है, तो हम आपसे वहाँ पे मिलेंगे, वहाँ पे बात करते हैं। राइट नाउ आप देखिए काफ़ी ज़्यादा है मतलब, और प्रॉपर्टी आप देख पा रहे हैं बहुत ही बढ़िया प्रॉपर्टी है, मतलब काफ़ी आइसोलेटेड है, मस्त एकदम। तो अपना अभी का यही प्लान है, मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट लोकेशन पे, जो कि हमारी बिजरानी जोन पे। मुझे भी दिखाओ। बहुत एफर्ट डालना पड़ेगा देखने के लिए। हाँ थोड़ा इसको वो एरिया तो लिमिटेड ही है ना, जो दिख रहा है वो तो है। दिखाओ दिखाओ मुझे भी। सो गाइज राइट नाउ वी रीच्ड आवर द ब्रेकफास्ट पॉइंट, जो कि हमारा है शिल्पा रेस्टोरेंट। एंड अभी फ्रॉम हेयर हम लोग की अभी जिप्सी जाएगी, इनमें से कोई भी। एंड एक जिप्सी में अप्रॉक्स 6 लोग जाते हैं एंड वी आर 7, तो हम लोग 2 जिप्सी में जाने वाले हैं। और हमारा यहाँ पे नाश्ता हो गया है राइट नाउ। अभी हम आपको बेस पॉइंट पे आपको पहुँच के वहाँ पे मिलवाते हैं। फ़िलहाल देखिए नाश्ता चल रहा है। ये हमारा पहले ड्राइवर, पहली गाड़ी हमारी आ चुकी है और ये सब मेंबर रेडी हैं। दूसरी गाड़ी क्या कह रहे दिलवा देंगे तुमको एमएनसी में। ये दूसरी गाड़ी है अपनी। आइए वाले इसमें आ जाते हैं, हाँ हम तुम जैसे गाड़ी में चल रहे थे और वो मन्नू, अन्नू और दीपू 4:3 में आइए, 4:3 में जैसे। हाँ बस भाई आ जाओ। जो नाम के अकॉर्डिंग है, फिर उसके बाद कर लीजिएगा आप ना। तो अपनी दूसरी भी गाड़ी आ चुकी है और पहली गाड़ी ये है फुल्ली सनरूफ के साथ, ओपन पैनोरामिक, जो कहना चाहो वो। कैसे कैसे बैठो, ठीक है। तो इसमें पहला वाला नहीं है। मैम एंट्री हो जाएगी, इसके बाद आप कर लीजिए। हाँ वो कर लेंगे, आप बता दो ना किसको कैसे बैठना मैंने है। बता दिए नाम है। संजोली सिद्धार्थ साक्षात इसमें बैठेंगे। साक्षात मतलब मनु मनु साक्षात मनु। भैया आप हार चुके हो। साक्षात में नहीं हारेगा है, वो भी तो नहीं छोड़े अभी जिप्सी। भैया वहाँ जाना पड़ेगा भाई, वो तो मुझे क्या करूँगा। फाइनली होम मिनिस्टर जीत गए। अच्छा वो टांगी हुई मैं ध्यान दिया रहेगा। ये पर्स भी रखा। इन्फॉर्मेशन हाथ लगी है। ऐसा ये लोग बता रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आ चुका है, फ़ोन अभी अंदर अलाउ नहीं है। तो हमारा ब्लॉग अब आप हमारे ब्लॉग के माध्यम से पूरा सफारी एंजॉय नहीं कर पाएंगे, आपको फाइनली पैसा खर्च करना ही पड़ेगा। और अभी हम लोग आ चुके हैं बिजरानी रेंज, जो कि हमारा बेस स्टार्ट पॉइंट है, और इसके बाद हमारा सफारी स्टार्ट होने वाला है। रखा गाड़ी में फिर नाउ डोंट हैव आइडिया कि अभी क्या ही ब्लॉग बनेगा अंदर। तो क्या फ़ोन सब गाड़ी में। तो गाइज़ हमारा आपका सफ़र यहीं तक है, बाकी आपसे मिलेंगे सफारी करने के बाद। भाई जब ये अच्छी भी चीज़ है, आप फ़ोन में एंगेज नहीं रहेंगे। और ब्लॉगर फ़ोन गाइस फ़ोन जा रहा है, आपसे बाद में बात करते हैं। गाइस राइट नाउ अभी हमारा बज रहा है 4:30 और फ़िलहाल हमारी जो सफारी स्टार्ट हुई थी वो 1:30 बजे हुई थी। एंड पहली बात तो ये लोग फ़ोन अलाउ नहीं करते हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का 5 फरवरी को कोई भी लॉ या ऑर्डर आया होगा कि फ़ोन अभी सफारी के टाइम पे अलाउ नहीं करेंगे। बट अदर गैजेट्स आप लेके जा सकते हैं, जैसे कैमरा लेके जा सकते हैं, DJI लेके जा सकते हैं, मतलब फ़ोन छोड़ के आप और कोई गैजेट कैमरा का ले जा सकते हैं। तो इशू कैमरे के साथ नहीं है, इशू ये है कि फ़ोन के साथ लोग एनिमल के साथ प्रॉब्लम थोड़ा क्रिएट करते हैं, जिनकी वजह से थोड़ी दिक्कत होती है। इस वजह से सुप्रीम कोर्ट ने ये लॉ बनाया हुआ है। तो ये ठीक है, मतलब एज यू नो ह्यूमन थोड़े से होते हैं जो एनिमल को परेशान करते हैं, बट इट्स ऑल ओके। बट सफारी हमारी लगभग वही 3 घंटे की थी, जो कि चार्ज हम सफारी का चार्ज है 7,500 रुपये, जो कि 6 पर्सन अलाउ करते हैं। बट अगर आपके पास 4 ही लोग हैं, 2 लोग हैं, तो वो पर गाड़ी का ही चार्ज होता है, चाहे 2 लोग हों या 6 लोग हों, मतलब उससे मतलब फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ये बात थी। और दूसरी बात, फ़िलहाल हाथ में निराशा लगी हुई है, जस्ट बिकॉज ऑफ हमें कहीं भी टाइगर नहीं दिखा हुआ है। बट कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम हम जब आएंगे तो ढिकाला आएंगे और मोबाइल के साथ नहीं, किसी अच्छे गैजेट के साथ आएंगे,
तो सो दैट कि हम चीज़ें अंदर की कैप्चर कर पाए। फ़िलहाल हमें थोड़े बहुत बर्ड्स, वैरायटी ऑफ बर्ड्स दिखे हैं और ईगल और वल्चर भी दिखे हैं, डियर्स भी वैरायटी के दिखे, बट ऐसा और एलिफेंट भी दिखा है। आज थोड़ी थोड़ी चीज़ें दिखी है, बट मेन चीज़ जो देखने गया था वो नहीं दिखा है। बट कोई बात नहीं, आज वैलेंटाइन डे अपना नहीं था, बाकी लोगों के लिए जो वैलेंटाइन डे मनाएगा वो होगा। बट हाँ, ऑल्सो मैं एक बात और कहना चाहता हूँ कि नेचर को थोड़ा सा करीब से देखा है, बहुत करीब से देखना भी नहीं चाहता हूँ, बट इट्स ऑल ओके। ये नया एक्सपीरियंस था और बिजरानी हमारा काफ़ी बड़ा ये जिम कॉर्बेट का सेकंड फेज़ है, जोन है ये इसको बोलते हैं। तो फ़िलहाल ठीक है, इट्स ऑल ओके। एक्सपीरियंस अच्छी होती हैं, वो सब अच्छी बात है, बट ठीक है, नेक्स्ट चीज़ देखेंगे। फ़िलहाल अभी के लिए हम लोग जा रहे हैं नाश्ता पानी करने। नाश्ता पानी करके फिर वापस अपने होटल की तरफ जाएंगे, फिर देखते हैं वहाँ क्या सीन बनता है। बट ठीक है, थोड़ा सा निराशा है, बट थोड़ा सा ठीक भी है, इट्स ऑल ओके। न्यू चीज़ एक्सपीरियंस करना अच्छी बात है, ये सब चीज़ें चलती रहती हैं। बट क्योंकि हम लोग जंगल में आए होते हैं, तो हम लोग एज अ विज़िटर होते हैं, तो ये कंफर्म नहीं कह सकते टोटली। अगर आपको बाघ दिख रहा है तो ये लक फैक्टर है कि आपको दिख जाए, अदरवाइज़ कोई बात नहीं। आप फॉरेस्ट को एक्सपीरियंस करके आप फ़िलहाल जा सकते हैं। और ये है हमारा लॉकर रूम, यहाँ पे हमारे मोबाइल जमा हो जाते हैं, और ये हमारी है, और ये है एंट्री पॉइंट। तो ठीक है, ये सब ओके चलता है। फ़िलहाल अभी हम आपको ये मेन गेट दिखा देते हैं बाहर, और ये है ये मेन गेट है। ठीक है, फिर आपको यहीं पे व्लॉग एंड करते हैं। थोड़ा ब्रेकफास्ट करने के बाद हम आपसे मिलते हैं बाद में। सो गाइस, हम लोग आ चुके हैं वापस अपने रूम पे, एंड राइट नाउ अभी यहाँ पे बॉनफायर लगवाने का प्रोग्राम बन रहा है। इवन कल भी लगा था और आज भी बॉनफायर लगेगा, सो दैट कि हम थोड़ा सा अपना चिल माहौल करके थोड़ा सा अच्छी बैठक कर सकें। तो अभी तो यही प्लान है अब आज का। और या तो अभी तो और कुछ एज सच स्पेशल प्लान नहीं था। जो आज स्पेशल था वो स्पेशल हो नहीं पाया, तो अब आगे की बात क्या ही आपसे करें, अब थोड़ा सा प्राइवेट हो जाएगा। बाकी नथिंग टू सी स्पेशल, प्रॉपर्टी देख ही ली, ये सब कुछ हो गया। तो अभी के लिए ये ब्लॉग यहीं पे समाप्त करते हैं, और अभी नहीं करेंगे, आपको बॉनफायर दिखा देंगे थोड़ा सा, फिर उसके बाद ये ब्लॉग हम समाप्त कर देंगे। तो चलिए मिलते हैं फिर बॉनफायर पे। शेरू, you wanna come with dinner with us? Hey, hello. Come. We are going for the dinner. You can also join us. Come. Competition. come. अपने डिनर में पेडिग्री नहीं है, लेकिन अब यार हाथ छू लिया, हाथ धोना पड़ेगा। हाँ तो कोई बात नहीं, कॉमन बाथरूम है अपना। कितने मतलब फ्लफी, हाँ इन लोग के हेयर बहुत ऐसे रहते हैं, मतलब ये पहाड़ के कुत्तों में ज्यादा होता है। ये भैया हाँ कैट भी देखी यहीं पे सुबह दिख रही थी। सुबह वाना जॉइन अस ऑन डिनर। पेडिग्री खाओगे? पेडिग्री ही तो खाएगा ये, और क्या है। हाँ अरे पहाड़ वालों को ऐसे ही रहते हैं, मतलब इनके बाल बड़े वैसे रहते हैं। बहुत फ्लफी है भाई। और डू यू वांट टू से समथिंग विद माय ऑडियंस? बोलो भाई, कुछ तो बोलो। यही बोल दो, लाइक सब्सक्राइब कर दो। बोलो भाव। भाऊ ही बोल दो, वो ट्रांसलेट हो जाएगा। कुछ तो बोलो, रॉयल्टी मिलेगी तुम्हें फेमस होने पे। चलो आप कम। ये इस टेरिटरी से बाहर नहीं जाएगा, बस यहीं पर रहेगा, बस इससे बाहर नहीं। हाथ तो धोना ही पड़ेगा।
सो राइट नाउ वी आर गोइंग फॉर द डिनर. अपना दोगेश भाई तो नहीं आ रहा है. हाँ वो हाँ ठीक ओके. तो राइट नाउ वी आर गोइंग फॉर द डिनर. फ़िलहाल आपको नाइट विज़न का प्रॉपर्टी चेक करवाते हैं. सी दिस इज़ द व्यू ऑफ द प्रॉपर्टी. क्या बात, कुछ बात नहीं करेंगे? बोलो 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 बोलो. इधर इधर इधर. डू यू वाना से समथिंग? हेलो ओए भाई, आप लोग वीडियो नहीं देखते इसलिए भाग गया. देखो, इसलिए देखिए ज़रूर. चलिए आपको मिलते हैं हम डिनर वाले लोकेशन पे, जो कि हमारा वहाँ पे है. लेट मी शो यू. दिस इज़ द कैफेटेरिया एरिया. अभी आपको वहीं पे मिलते हैं. मिलेंगे क्या, वहीं पे ही जाके डिनर करेंगे. ओके. So finally we finished our dinner and right now we are going for the sleep after taking little bit of bonfire मज़े. तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा. बाकी आपको मिलते हैं फिर कल नए वीडियो के साथ. हमारे भैया कुत्ता फिराते हुए. जब होती रहेगी अगर आ गई तो. अरे कुछ नहीं आएगी. लाओ हमारे लाओ, चलो. इधर लाओ. आराम से मारना जो कोई भी मार. अरे दादा, जब तक हमको लगे पेट्रोल उड़ जाइए यार. पेट्रोल उड़ जाएगा तब तक. ले लो क्या बात है. ये लो फील आ गई. भाई भाई थोड़ा इधर डाल दो. हो गया हो गया बस. डन डन डन. अरे लग गई. अरे वो उनको कर लेना यार अपने मन की. आप लोग कर रहे हो, कुछ कह रहे हैं क्या? कह नहीं रहे, तब तक कह ही तो रहे. ये कह नहीं रहे तो कहना क्या होता है? भैया के उसमें ये कम ही है, बची नहीं है ना. कोयला जो है काला पड़ चुका है. लकड़ी डाल दो ना. नहीं इतनी देर बैठना भी नहीं ना. जल गई. अगर पेट्रोल मिल जाए